गाइस इन भाई साहब से तो आप मिल चुके हो जो केक बनाने की काम करती है और अलग अलग तरीके से केक बनाती है। लेकिन आज इसकी छोटी बेटी की बर्थडे होती है जो कि अपने बर्थडे पर अपने पापा से एक डोल वाले केक गिफ्ट आते हैं। फिर क्या ये पापा अपने बेटी को खुश करने के लिए डोल वाले केक बनाने में लग जाते हैं। लेकिन इस भाई साहब को डोल वाले केक बनाने में पूरा 2 घंटा की टाइम लग जाती है। लेकिन गाइस आपको तो एक भी सेकंड नहीं लगेगा इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने में। और गाइस जब तक ये पापा अपने बेटी के लिए डोल वाले केक बनाते हैं आप लोग जल्दी से कमेंट में बताओ आपको केक खाना पसंद है चॉकलेट। जिसको चॉकलेट खाना पसंद हो वीडियो को लाइक करेगा और जिसको केक खाना पसंद हो कमेंट में अपना फेवरेट चीज का नाम बताएगा। और गाइस जिसको दोनों खाना पसंद हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। और गाइस फाइनली ये पापा पूरा 2 घंटा का मेहनत करने के बाद अपने बेटी के लिए एक डोल वाले केक बनाकर रेडी किया है। और गाइस देखो ये केक देखने में कितना ज़्यादा औसम लग रहा है। और गाइस आपको कैसा लगा कमेंट